लगता है जैसे किसी ने आलू के चिप्स जमा दिए हों। इसे कहते हैं पोटैटो चिप्स रॉक। ये अमेरिका के यूटा में है और इसका नाम इसके अजीबोगरीब लुक की वजह से पड़ा। ये पत्थर दिखता है जैसे किसी ने 100 लेयर वाले कुरकुरे चिप्स बना दिए हों, लेकिन असल में ये बना है लाखों सालों की हवा, पानी और कटाव की वजह से। हर परत इतनी पतली है कि लगता है अभी टूट जाएगी, लेकिन ये चट्टानें मजबूत हैं और नेचर का करिश्मा भी।